उत्तर भारत विच मानसून की आमद के नाल-नाल तबाही की भी दस्तक हो रही है। पंजाब, हिमाचल प्रदेश और हरियाणा विच हो रही भारी बरसात कारण लोगों का जीवन खासा प्रभावित हो रहा है। पंजाब के कुछ जिलों के पिंडों में पानी वड़ गया है ते जिस कारण लोग काफ़ी परेशान ने। पटियाला विच डिप्टी कमिश्नर वालों वड्डी नदी के नाल लगदे इलाके नूं खाली करने के आदेश दे दिते गए ने। ਅਸੀਂ ਇਹ ਅਪੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਪੈਨਿਕ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਟ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੀਚ ਆਊਟ ਕਰਕੇ ਜਿੱਦਾਂ ਅਰਾਈ ਮਾਜਰਾ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਲਰੇਡੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੈਵਲ ਕਾਫੀ ਉੱਚਾ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਡਰਾਈ ਪਲੇਸ ਹੈ, ਹਾਈ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਈਂਡਲੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਆਪਰੇਟ ਕਰ ਲਓ। डेरा बसी की गुलमोहर सिटी एक्सटेंशन विच हालात अजिहे हैं कि पूरियां ਦੀਆਂ पूरियां गड्डियां ही डुब गईयां सन। मौके ते पहुंची NDRF की टीम ने लोगों की सहायता की ਅਤੇ टीम मुताबक उन्होंने 80 तो वध फसे हुए लोगों को बचाया। गुलमोहर एक्सटेंशन डेरा बस्सी में सर पानी बुरी तरह से भर गया था, तो हमारी टीम ने यहाँ के मॉर्निंग में 10 बजे नियर अबाउट 10 मॉर्निंग में सर ऑपरेशन स्टार्ट किया सर्च एंड रेस्क्यू का, और अपनी टीम्स के साथ बोट्स के साथ सर यहाँ पे लोगों को रेस्क्यू किया। नियर अबाउट 80 to 85 लोगों को यहाँ पे रेस्क्यू किया, और कुछ नीडीज थे जिनको खाने की ज़रूरत थी, रिक्वायरमेंट थी, तो वहाँ उनको खाना भी पहुँचाया गया सर। उधर लुधियाना नेड़े पैंदे माछीवाड़े विच जिला प्रशासन ने सतलुज दरिया विच औरतां अते बच्चियां सने फसे 22 लोकां नूं सुरक्षित बाहर कढिया। दरअसल ये मजदूर सतलुज दरिया अंदर खेतां विच झुग्गियां बना के बैठे हुए सन। जिला हुशियारपुर की जेकर गल करिए तो उत्थे एक पिंड विच हड़ वर्गे हालात पैदा हो गए ने, जिथे पानी किसी नदी वाग वगदा होया दिखाई दे रहा है। ये साडा कहारपुर वाला रास्ता ग्राउंड की साइड तो ये देख लो भी इधरों भी जो बंदे दे लख सहन पानी जो आ रहा, और देख लो सामने दरवाजा टुटिया, उन्होंने सारे अंदर दाने खराब हो गए, पानी बढ़ गया। आ तूड़ी तुसीं देख सकते हैं कितना नुकसान वा, डंगरां नूं की पाउणा, जो मीह पैंदा सुक्के पट्ठिਆਂ ਦੀ आस हुंदी है भी बंदे नूं सुक्के पट्ठे पा देने। तूड़ियां तक भी हड़ के आ गईਆਂ। 1200 ਦੇ ਕਰੀਬ ਸਾਡੀ ਵੋਟ ਵਾ ਜੀ, ਤੇ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਆ 70 ਤੋਂ ਵੱਧ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ 70% ਤੋਂ ਵੱਧ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਵੜ ਚੁੱਕਿਆ, ਨੁਕਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਸਕੂਲ ਆ ਜੀ, ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ 2-2 ਫੁੱਟ ਪਾਣੀ ਭਰ ਚੁੱਕਿਆ ਜੀ। 2 ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਆ ਸਾਡੇ, ਪਰਲੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਵੀ 2-2 ਫੁੱਟ ਪਾਣੀ ਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸਰੂਪ ਉੱਥੋਂ ਜਾ ਕੇ ਦੂਸਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਲੈ ਗਏ ਆ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੇ ਅੰਦਰਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਹਾਲਾਤ ਉੱਥੇ ਪਾਣੀ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਅਸੀਂ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। उधर गुआढ़ी सूबे हरियाणा के कुछ जिलों में भी जलथल का मंजर देखने को मिला है। जेकर गल हिमाचल प्रदेश की करिए तो उत्थे खासा नुकसान होया है। मीह पैण कारण सड़की आवाजाही ठप हो गई है। प्रशासन ने लोगों को अपील की है कि वह बिना जरूरत के घरों बाहर ना निकलन अते जो लोग जिथे भी ठहरे हुए हैं उत्थे ही रुके रहन। क्षेत्र में मौसम काफ़ी ख़राब है और नदी का बहाव भी काफ़ी तेज़ हो गया है। कई जगह पे रोड जो है वो केविन भी हो गया है। तो अनुरोध हमारा प्रशासन की तरफ से ये है कि जितने भी टूरिस्ट हैं हमारे या बाकी लोग हैं वो अभी अपना स्थान ना छोड़ें जब तक कि मौसम साफ नहीं होता है।